Hey guys, welcome back to my channel, that is Vedashni Talks. Sorry, first of all, I am just asking you sorry for my voice. So just excuse me for my voice. मेरी आवाज़ बहुत दिनों से पता नहीं ख़राब क्यों है, मौसम चेंज हो रहा है शायद इसी वजह से. So the most important thing is today I am here to share a haul between you all. Yes, and the haul is the haul of bags from Amazon. Yes, मैंने कुछ bags Amazon से purchase किया है जिसमें कि sling bags and shoulder कम hand bags हैं. बहुत इंटरेस्टिंग ये हॉल होने वाला है. सो स्टे हियर, स्टे ट्यून टिल द एंड ऑफ द वीडियो टू सी दिस इंटरेस्टिंग हॉल. और देखने से पहले इसको लाइक ज़रूर कर दे, शेयर कर दे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ. मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर हिट कर दे. So let's get, before getting started actually with the haul, I want just to tell you the haul starts from 200 rupees to 600 rupees. तो 200 से 600 के बीच में ये मैंने बैग्स आपके लिए परचेज़ करके रखा है ताकि आपको एक अंदाज़ा हो जाए कि ये बैग्स हैं कैसे. और इन बैग्स को आप आसानी से बीचेस पे, पार्टीज़ में, कॉलेजेस में, ऑफिसेज में, हर जगह आप कैरी कर सकते हैं ईजिली. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द हॉल क्विकली. आपको अमेज़ॉन के ऐसे काइंड ऑफ पैकेजिंग में बैग मिल जाती है. सबसे पहले इस वीडियो को मैं सबसे छोटू वाले बैग से स्टार्ट करती हूँ, दैट इज़ द स्लिंग बैग. सो दिस इज़ द बैग, दिस इज़ द पैकेजिंग, एंड नाउ दिस इज़ द चेरी रेड स्लिंग बैग फ्रॉम Amazon. Look at the close, look closely at the bag, how beautiful it is. यहाँ पे आपको टैसल्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको 3 डायमंड्स मिल जाते हैं, स्टोन्स जिनको हम बहुत सारे लोग डायमंड्स कहते हैं. इट हैज़ गॉट अ मैग्नेटिक ओपनिंग हियर. नाउ हियर यू गेट द स्लिंग स्ट्रैप आपको मिल जाती है जो कि टोटली एडजस्टेबल है. इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं. द मटेरियल इज़ मेड अप ऑफ सिंथेटिक लेदर, PU मटेरियल की ये बैग है. और इट हैज़ गॉट अ जिप ओपनिंग ओवर हियर एंड इट्स गॉट अ ह्यूज स्पेस. इसका अंदाज़ा आप इसमें पेपर्स से लगा सकते हैं. एक्चुअली पेपर्स इन बैग्स में इसलिए दिए हुए होते हैं ताकि ये डी शेप ना हो जाए. सो लुक एट द स्पेस ऑफ द बैग. It has got 2 compartments, 1 compartment here without any zip, and ये मेन कंपार्टमेंट है जो कि बहुत ज़्यादा स्पेशियस है. इसमें ईजिली इस स्लिंग बैग में आप अपने मोबाइल फ़ोन्स, अपने वॉलेट्स, अपने कीज़, अपने हैंड कीज़, और फॉर दैट मैटर अगर आप बीच पे जा रहे हैं तो ईजिली आप एक नॉवल कैरी ज़रूर कर सकते हैं. वेरी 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 स्पेशियस, हैंडी एंड बजट फ्रेंडली बैग इट इज़. सो ये बैग मुझे बहुत पसंद आया था. एंड इट्स अबाउट द कॉस्ट ऑफ दिस बैग इज़ अबाउट 250 to 300 आई गेस. 250 से 300 के बीच में इस बैग का आपको बहुत प्राइस मिल जाएगा. आप इसको ईजिली अमेज़ॉन पे अभी भी चेकआउट कर सकते हैं, जिसमें आपको इसमें डिफरेंट कलर्स अवेलेबल हैं. शायद इसमें पिंक कलर भी है, लेकिन मैंने ये कलर चूज़ किया था, तो आप इजीली इसको जाकर अमेज़ॉन से चेक कर सकते हैं. So now talking about the next bag which I have purchased, it is quite a huge bag, and the next other two bags which I am going to show you are of very funky colors. So the next bag which I am going to show you is from the brand Fostello, and it's a beautiful mustard yellow color. I think कुछ अच्छा सा येलो कलर, प्रिटी सा येलो कलर है, जिसको मैं अभी खोलने जा रही हूँ. सो फाइनली आई हैव ओपनड द पैकेजिंग. आउटर पैकेजिंग अमेज़ॉन वाला था जैसा कि आप देख सकते हैं, एंड इनर पैकेजिंग Fostello की है. जी हाँ, द ब्रांड इज़ Fostello, and this is the beautiful bag. It has got a huge space. The material is really very soft. It is PU material. Have a closer look at the bag. Here is the logo of the brand Fostello. And now talking about the zip, it has got a back zip here, and which has got a huge space. It has a huge space which is enough to carry your keys or your hand keys or anything. Okay, it has got 2 zips here, तो ये आसानी से आप अपने ऑफिस में भी कैरी कर सकते हैं. सो लुक एट द ह्यूज स्पेस विच द बैग हैज़. तो ये 2 कंपार्टमेंट्स आपको यहाँ पे मिल जाता है, मेन कंपार्टमेंट्स जो हैं. तो इसमें से पहले मैं पेपर निकाल देती हूँ. यू कैन सी द ह्यूज अमाउंट ऑफ पेपर्स.
ना यहाँ आपको एक कंपार्टमेंट मिल जाता है जो कि बहुत ज़्यादा स्पेशियस है, जैसे कि आप देख सकते हैं। टॉकिंग अबाउट द इनर फैब्रिक ऑफ द बैग, इट्स रियली वेरी स्टर्डी एंड अंदर भी आपको लोगो जिस ब्रांड का बैग है वो आपको मिल जाती है एंड इट्स वेरी स्टर्डी फैब्रिक एंड आप स्पेस इसका देख सकते हैं। इट इज़ गॉट ए रियली वेरी ह्यूज स्पेस। नाउ टॉकिंग अबाउट द सेकेंड मेन कंपार्टमेंट ऑफ द बैग, दिस इज द सेकेंड मेन कंपार्टमेंट। हियर यू गेट द जिप, जो कि हर एक बैग में होता है। सारे बैग्स में ये जिप आपको मिल ही जाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा मल्टी फंक्शनल जिप है। इसमें आप अपने चेंजेस, अपने घर के कीज़, कुछ भी आप आसानी से रख सकते हैं। सो दिस इज़ द ह्यूज बैग फ्रॉम फॉस्टेलो एंड इसके ज़िप की अगर क्वालिटी की बात करें तो इट्स वेरी स्मूथ, द जिप इज़ वेरी स्मूथ। आप देख सकते हैं ज़िप का कलर भी सेम है, तो ये बैग कहीं से भी चीप नहीं लग रहा। इसका आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऐसे आई मीन डिज़ाइन भी मिल जाती है जो इसको और ज़्यादा फंकी थोड़ा सा बना देती है, कलर के टाइप की। तो यहाँ आप बेस बैग का देख करके इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें कितना स्पेस होगा। हैंडल भी इसका बहुत ही ज़्यादा स्टर्डी है। सो दिस इज़ द सेकेंड हैंड बैग विच आई हैव परचेज एंड द प्राइस ऑफ दिस बैग is including shipping charge. I got it I mean in 611 rupees. Yeah, the cost of this bag is 611. मुझे 611 में ही ये बैग मिल गया था including shipping charges and all. So have a closer look at the beautiful yellow colored bag from the company Fostel. So this was my second bag. Hope you have liked this bag very much because I am just loving it. So now I am going to talk about the third and the last bag. And this bag, I have received this bag today and this is going to be the unboxing of the bag. So let's get started with the unboxing of this huge looking bag. So ये basically डुअल बैग, इसमें आपको दो बैग्स कॉम्बो मिल जाते हैं जिसको हम लोग कहते हैं। तो लेट मी जस्ट ओपन द पैकेजिंग फर्स्ट। सो हियर आई हैव ओपन द पैकेजिंग ऑफ द बैग। ओह माय गॉड, इट्स सच अ ब्यूटीफुल huge looking bag which you can really carry to offices. I mean, look at the color contrast of both the handbags. Such a cute looking bag. I'm a very color loving person. मुझे कलर्स बहुत पसंद है, ब्राइटनेस बहुत पसंद है, तो मुझे रियली ये दोनों बैग्स तीनों बैग्स बहुत ही ज़्यादा पसंद है। सो दिस इज़ द बैग। आई एम जस्ट ओपनिंग द आउटर पैकेजिंग ऑफ द बैग and it's from the brand Classic Fashion. And this bag, it just costed me 559 rupees. Yes, शायद Amazon पे जब मैंने इस बैग को परचेज़ किया तो उस समय सेल चल रही थी, शायद कोई सेल थी। मैंने 21st ऑफ दिस मंथ को 21st ऑफ दिस मंथ को ये बैग परचेज़ किया था। उस समय इस पर सेल चल रही थी तो मुझे 559 में ये बैग मिल गया। अभी मैंने जब चेकआउट किया था अमेज़ॉन पे इस बैग को, तो इट शोज़ द कॉस्ट विच इट शोज़ इज़ 799 rupees plus shipping, I guess. So yeah, this is the brand Classic Fashion and this bag comes like this from Amazon. It's really a very classy looking bag, guys. I vouch for these bags. It's a must buy. So look at the beautiful bag. आपको zip मिल जाती है। The bag is very soft, again pure material की ये बैग भी आपको मिल जाती है। बैक साइड आपको huge deep zip मिल जाता है जिसमें आप कुछ भी रख सकते हैं। And this is the sturdy handle of the bag. Okay, it has got 3 compartments. जो मैंने आपको पहले दिखाया उस हैंड बैग में it was having 2 compartments and this bag has got 3 compartments. So this is the opening of the bag. Again, magnetic opening like the sling one. And here are the 3 compartments. So let me open them. So इनमें भी आपको बहुत सारे पेपर्स मिल जाते हैं। मैं इनमें से एक के पेपर्स आपको निकाल के बस दिखा देती हूँ क्योंकि द रूम इज़ गोइंग टू बी रियली वेरी मेसी। हर जगह पेपर फैले हुए हैं
ऐसे पता नहीं चलता, बट इन बैग्स में बहुत सारे पेपर्स आ जाते हैं। ये देखें आप, डेप्थ ऑफ द बैग, सी द space of the bag, really huge space it has got, and here are the 2 pockets. ये आपको 2 पॉकेट्स मिल जाते हैं जो कि बहुत मल्टी फंक्शनल रहते हैं। आप इसमें अपने सेल फोन्स और कुछ भी रख सकते हैं, जो आपकी मर्ज़ी, आप वो इनमें रख सकते हैं। सो हियर इज़ द सेकेंड कंपार्टमेंट, एंड सेकेंड कंपार्टमेंट में आपके लिए ज़रूर कुछ है सरप्राइज, मैं अभी दिखाती हूँ आपको। फर्स्ट लेट्स हैव अ लुक एट द थर्ड कंपार्टमेंट। ओके, द थर्ड कंपार्टमेंट इज़ दिस वन। यू गेट a zip here which is again multi functional zip, जो कि आपको ज़्यादातर हर एक बैग्स में मिल जाते हैं, सारे बैग्स में मिल जाते हैं। सो the thing which I am going to show you in this bag is, as I had told you earlier, that this is a combo bag। ये combo, इस ये बैग एक कॉम्बो के साथ आता है, एंड दिस इज़ द सरप्राइज। ब्यूटीफुल, I'm in love with this one, really I'm in love with this one। अगर इस बैग के और भी कलर्स आते तो मैं इनको परचेज कर लेती। I don't know, I'm going to gift it to someone, or I'm going to keep it for myself, because now at this point of time I'm getting a little greedy, I want to keep it for myself। Look at the beautiful clutch here, which is really very multifunctional, very soft। ये डिटेलिंग आप देख सकते हैं, इट हैज़ गॉट अ ब्यूटीफुल डिटेलिंग हियर, कट डिटेलिंग मिल जाती है। ओके, द बैक साइड ऑफ दिस स्मॉल क्लच हैज़ अ चेन, एंड देन ओके, दिस इज अ स्लिंग टाइप ऑफ बैग। अगेन इसमें आपको पेपर मिल जाता है। लेट मी जस्ट टेक दिस आउट। लुक एट द स्पेस, इट्स वेरी स्पेशियस। आई मीन जैसा कि रहना चाहिए, अगर आपके पास कोई भी छोटा बैग हो, क्लच हो, तो जैसे स्पेस रहना चाहिए वैसा ही स्पेस है, जिसमें इजीली आप अपने मोबाइल फ़ोन, चाहे वो किसी भी शेप का हो, यानी कि किसी भी साइज़ का हो, आप अपने वॉलेट्स एक्सेट्रा सारी चीज़ें, ढेर सारी चीज़ें आप इसमें कैरी कर सकते हैं। एंड इट हैज़ गॉट दिस गोल्डन टाइप ऑफ स्लिंग हियर, विच इज़ कम्प्लीटली अटैचेबल एंड डिटैचेबल एट द सेम टाइम। आप चाहे तो इसको यूज़ करें, चाहे तो सिंपली इस क्लच को हाथों में आप लेके चल सकते हैं, चाहे तो आप इसको स्लिंग की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। सो व्हाट अ ब्यूटीफुल बैग एंड व्हाट अ ब्यूटीफुल कॉम्बो। सो एट जस्ट 559 रुपीज़। तो गाइज 559 में अगर मुझे ये मिल गया तो व्हाट डू यू नीड, व्हाट एल्स डू यू नीड। आई मीन 559 में कुछ भी कहाँ मिलता है। अगर हम ऐसे बैग्स अपने लोकल मार्केट में ढूंढने जाए तो आई गैस क्या, मैं वाउच कर सकती हूँ कि इतना अच्छा मटीरियल, इतना क्लासी लुक और इतने अच्छे बैग्स आपको कोई भी 559 में क्या, 600 में क्या, 1000 में भी दे दे तो वो बहुत है यार। अगर 2 बैग्स आपको ऐसे मिल जाए इतने अच्छे क्वालिटी के। तो दैट वाज ऑल फॉर द हॉल। आई होप यू ऑल लाइक्ड इट। प्लीज़ डू नॉट फॉरगेट टू mention it in comment section, how did you like the haul video। प्लीज़ मेरे इन बैग्स के भी हॉल वीडियोज़ को देखें, उन पर कमेंट करें। मैं इनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, ताकि अगर आप परचेज़ करना चाहें तो श्योरली यू कैन डेफिनेटली गो फॉर इट, बिकॉज दीज बैग्स आर ऑसम। आप कहीं भी इनको कैरी कर सकते हैं। अभी तक तो आप जान ही गए होंगे, इनमें बहुत सारे स्पेस है इन बैग्स में। दैट वाज ऑल फॉर द वीडियो। दिस इज मी कमदर्शनी सेइंग टाटा बाय बाय, लव यू ऑल गाइज, बाय बाय, टेक केयर, कीप स्माइलिंग, कीप शाइनिंग।